जय सिया राम, वंदे मातरम। आज देखिए शिवांगी बिटिया साथ में है और क्या कहते हैं कि आप खुद ही जो है अपना अनुभव किसमें रोगांतक चाय के बारे में। हाँ, बहुत अच्छी चाय है तेज बोलना और बेटा। बहुत अच्छी चाय है और हाँ। हमने उसको ट्राई भी किया है। बहुत अच्छी चाय है। क्या लाभ हुआ बेटा? मुझे बहुत खांसी आती थी। अच्छा। पर हाँ, बहुत ज़्यादा। अच्छा। अब बहुत मतलब समझ लीजिए ख़त्म हो गई है ना। जुकाम पहले बहुत होता था मुझे, मतलब हर दूसरे तीसरे दिन। हाँ। अब बहुत अच्छी चाय हम दो से तीन बार पीते हैं। 2 से 3 बार पीते हैं। हाँ हाँ, बहुत स्वाद में भी अच्छी। अच्छी लगती है। हाँ हाँ, अच्छी लगती है मतलब बहुत। सर्दी खांसी में बहुत अच्छा रिजल्ट है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। अच्छा। हाँ, और हम तो तो उसे छोड़ना नहीं चाहते हैं। बहुत अच्छी चाय हम अच्छा। अपने घर में भी सबको देते हैं। और आपको सौरभ बाबू, आपको तो चाय अच्छी लग रही कि नहीं लग रही? नहीं, अच्छी लग रही है। फायदा है। बहुत अच्छी चाय है। अच्छा। और बाकी बेटा ये सब जो स्किन वाली ये दिक्कत थी ये सब भी सॉर्ट आउट हाँ, हो ये रही भी अब आराम हो है? रहा है। ये सब भी बहुत ज़्यादा आराम है। रिजल्ट है उसमें, मतलब आप हाँ, संतुष्ट हो बहुत ही उससे? अच्छा। हाँ, हम संतुष्ट है, इसलिए दोबारा है। ऐसे इसके लिए हाँ दीवार है। हाँ। जय श्री राम। ठीक है, ऐसे ही लाभ पहुंचाए जो भी इलाज है चाहे जो है ना। यह है कि हम फीडबैक इसलिए बनाते हैं कि ताकि लोग जो है ना मतलब जो सही अनुभव है लोगों के उसको जान सकें, और जो इधर उधर के भटकाव हैं कि हम कहाँ जाएं क्या करें ना। जैसे चूंकि मार्केट में तो देखो जो बाजार में उतरा है तो कोई चीटिंग भी कर रहा है, कोई नहीं भी कर रहा है, तो उसमें आदमी कंफ्यूज बहुत रहता है क्या लूँ मैं। तो इसलिए मैं फीडबैक लोगों तक पहुंचाता हूं कि लोग ये समझें कि मतलब ट्रस्ट बढ़े, लोगों का बिलीव बढ़े इस पे ना। तो बहुत अच्छा है, कम से कम इसी बहाने रोगांतक जो है सब लोगों को लाभ पहुंचा रही है। ठीक है, फिर बढ़िया ना बेटा। बहुत ही अच्छी चाय है। जय श्री राम।